एक घने और हरे भरे जंगल में एक शरारती बंदर रहता था। नाम था भोली। भोली को अपनी लंबी और चमकदार नाक पर बहुत घमंड था। हर सुबह वह तालाब के किनारे जाकर अपनी नाक को पानी में निहारता और खुद ही तारीफों के पुल बांधता। क्या नाक है मेरी, एकदम राजा जैसी। पूरे जंगल में किसी की नाक मेरी जैसी नहीं। वो जहाँ भी जाता अपनी नाक की बातें करता। हाथी से मिला तो बोला, तेरी सूंड तो बस लंबी है, लेकिन मेरी नाक, वाह। लोमड़ी से मिला तो बोला, तेरी नाक तो दिखती ही नहीं, मेरी देखो चमचमाती है। धीरे धीरे जंगल के सभी जानवर उससे कतराने लगे। सब सोचते, ये बंदर तो बस खुद की ही तारीफ करता है। एक दिन आसमान में काले बादल छा गए। तेज हवा चलने लगी। देखते ही देखते जोरदार तूफान आया। पेड़ झूमने लगे, पत्तियां उड़ने लगी और जानवर इधर-उधर भागने लगे। सभी जानवर सुरक्षित जगह ढूंढकर छिप गए। लेकिन भोली, वो तो अपनी नाक बचाने के चक्कर में इधर-उधर भाग रहा था। अरे नहीं, मेरी नाक कहीं मुड़ न जाए, मेरी प्यारी नाक। तभी एक तेज टहनी उड़ती हुई आई और भोली की नाक में फंस गई। भोली चिल्लाया, आ, मेरी नाक, कोई तो मदद करो। सब जानवर दूर से देख रहे थे, लेकिन कोई आगे नहीं आया। उसी वक्त एक नन्ही सी खरगोश रानी कूदती हुई आई। उसने बिना कुछ कहे टहनी हटाई और भोली की नाक को छुड़ाया। भोली चुप था, उसका सिर झुका हुआ था। कुछ देर बाद उसने धीमी आवाज में कहा, धन्यवाद रानी, मुझे माफ कर दो। मुझे अब समझ में आ गया है कि सिर्फ नाक से कोई बड़ा नहीं होता, घमंड से दोस्त नहीं बनते। आज अगर तुम नहीं होती तो मेरी नाक भी नहीं बचती। रानी मुस्कुराई और बोली, अब समझ आ गया तो बात खत्म। चलो सबके साथ फल खाने चले। उस दिन के बाद भोली ने कभी घमंड नहीं किया। वो सबका प्यारा दोस्त बन गया और अब उसे अपनी नाक से ज्यादा अपने नए दोस्तों पर गर्व था। सीख, घमंड से दोस्त नहीं बनते, विनम्रता ही सच्चा सौंदर्य है।